यहाँ पार्टी चल रही होती, फिर सामने वो लोग देखते हैं कि दो दूल्हे एक दुल्हन को खींच रहे होते हैं। ड्राइवर यह सब देख ब्रेक को बहुत तेज से मारता है और गाड़ी वहीं पर जाकर रुक जाती है। तब भी वह दोनों दूल्हा एक दुल्हन को खींच रहे होते हैं। ये सब देख सारे लोग पिकअप से बाहर आ जाते हैं और सभी लोग दूल्हे को पकड़ते हैं। उसके बाद लात घुसा से उनकी पिटाई चालू कर देते हैं। यहाँ पर आलम जी अपनी गर्लफ्रेंड से मीठी मीठी बातें कर रहे होते हैं और इसी बीच दो लोग आते हैं। एक बंदा गाड़ी से उतरता, दूसरा बंदा जैसे ही उतारता है आलम जी को धक्का लगता। दोनों लोग खेत में गिर जाते हैं। आलम जी पानी से उठते हैं और उस बंदे को पकड़ते हैं, पानी में लाते हैं और खूब उस बंदे को मिलकर तीनों लोग मारते खूब पीटते हैं।